We welcome you all to this auspicious occasion of celebrating our culture in the name of Re-emergence of India, that is Bharat, role of fifth estate, wonderfully organized by Samskruti Foundation. Today we are going to witness here an extraordinary effort to bring out the missing aspect in the governance of our country, that is culture, the fifth estate. But definitely with the support of all of you, the audience from different walks of life, and mainly from different eminent guests today who are all going to come here to be present today and give their valuable speeches and also views, suggestions through their speeches. Firstly, I welcome the President, Samskruti Foundation, Chairman, Vehan Coffee Limited, Sri DRSP Rajuji, onto the dais. Former Chief Justice, Patna High Court, and the Chairman of our Reception Committee, Justice Riel Narasimha Reddy Garu. We cordially invite the Chairman, Shanta Biotechnics Limited, and the Vice Chairman of our Reception Committee, Padma Bhushan, Dr. K.I. Varad Prasad Reddy Garu, to occupy his seat on the dais. Sri B.V.R. Mohan Reddy Garu with the Tulsi plant. We cordially invite our today's Sneha, Sri Suresh G. Soniji, Sahasar Karyabah Rashtriya Swayam Sevak Sangh, Mananiya Sri Suresh G. Soni Garu, please welcome onto the dais. Deep Prajwalana, prosperity and abundance in our Hindu Dharma. By bringing brightness with it, light removes the darkness. Light is hence worshipped as God Himself. Let's all pray God to give us enough strength to make our mission possible and a successful one. Invite Srimati Sunita to sing Rashtra Geet. Bande Mataram, Bande Mataram. Now I request the Chairman, Reception Committee, former Chief Justice, Patna High Court, Justice Sri L. Narasimha Reddy Garu, to give welcome remarks. Time has come when this fifth pillar should be treated as the first pillar and a structure. All through we have seen this fourth pillar structure. Now we have to have a structure like a circus dera, where the tall pillar is the in between, that is our this culture, and rest of the four are all around. It is only then that a country can become great. I keep saying values first. I firmly believe that it's important to inculcate the right values and implement them throughout our lives. About the first one is, if we can certainly bring in culture into our education. The second one is, if we can make sure that we bring in inclusiveness through education, make sure technology becomes a level playing field for everyone, then I think we will be a great nation in future. From my little exposure to this beautiful country in all its diversity, so if cultural nationalism, as understood from books of learning that one has read through, the essential oneness of this country stands out. That essential oneness is expressed in so many different languages and dialects. There's no doubt. But what brings the oneness? Can it be defined? Can it be plotted in some way? It is possible to plot. It is possible to physically verify. And it is possible also to corroborate in different parts of the country. So, if your cultural oneness is the sense of feeling within the family, that centrality of that fifth estate, which was never palpably seen in a pillar but which was passed by everybody, today is no longer being passed on one-to-one basis. It is more being passed through all these instruments very well. But I think we also have to be very clear that through that, the individual doesn't get cut away from our families. Family is the biggest glue for us. Cultural integrity and integralism is one very big clue to us. We have to keep both alive. Samskriti sab ki ek chirantan, khoon ragon mein Hindu hai.
संस्कृति सब की एक चिरंतन खून रगो में हिंदू है अन्नी कलिसिंदे संस्कृति ఆ సంస్కృతి మీద ఆధారపడితేనే మళ్ళీ మన చిన్నాభిన్నమైనటువంటి మన అనేక పరిపాలనా వ్యవస్థ కానీ రాజకీయ వ్యవస్థ కానీ సామాజిక పటుత్వం కానీ సాంఘిక పరిస్థితులు కానీ చక్కబడవన్నటువంటి ఆలోచన వచ్చే సంస్కృతి ఫౌండేషన్ వాళ్ళు దీని గురించి మేధావులంతా ఒక దగ్గర కూర్చొని ఒకసారి సమీక్ష చేస్తే మంచిది. మనకు ఒక దిశానిర్దేశం కావాలి. కనీసం సమస్య ఉందని గుర్తిస్తే సగం సమస్యకు పరిష్కారం ఉన్నట్లే అన్నటువంటి భావంతో ఇలాంటి సమావేశం జరపడం జరిగింది. ఏక హమ్నే కహా కి రీ ఇమర్జెన్స్ పునరుదయ్. ఇస్కా అర్థ యే భీ ఏక్ హోతా హై కి పహలే హమ్ మహాన్ థే ఆజ్ నహీ హై ఇస్లియే రీ ఇమర్జెన్స్ కర్నా హై. దూసరీ కాన్స్టిట్యూషన్ మే కహా ఇండియా దట్ ఇస్ భారత్. వైసే ప్రాపర్ నౌన్ కే దో నామ్ నహీ హోతే దునియా మే కభీ. యే విశేషతా అప్నే దేశ్ మే హై ఔర్ భారత్ యే బహుత్ ప్రాచీన్ నామ్ హై. తో రీ ఇమర్జెన్స్ భారత్ కా కర్నా హై. और सेकंड पार्ट है कि इस री इमर्जेंस में जो रोल है संस्कृति का उसके संबंध में विचार करने की आवश्यकता है. इसका महत्व रेड्डी जी ने कहा कि ये फिफ्थ की बजाय फर्स्ट स्टेट कहना चाहिए. मैं उसी को थोड़ा ट्विस्ट करके ये जो फिफ्थ स्टेट है संस्कृति स्टैंड स्टिल एंड द होल लाइफ ऑफ भारत इज मूव अराउंड इसकी आज आवश्यकता है. इसका इजराइल अस्तित्व आया 1948 में और उस समय इजरायली कॉन्सुलेट ने एक बुक निकाली इंडियन ज्यू. उस बुक की प्रीफेस के अंदर वो लिखता है कि लास्ट 18 सेंचुरीज के अंदर यहूदी विश्व के 104 देशों में रहे लेकिन हर देश के में उनके डिस्क्रिमिनेट किया गया. ओनली वन एक्सेप्शन केवल एक अपवाद है वह भारत जहां इस दीर्घ काल के अंदर कभी भी उनके साथ में यह नहीं हुआ. तो री इमर्जेंस मस्ट है. सुपर पावर बनना मस्ट है. पर किस प्रकार की सुपर पावर? कि सेकुलरिज्म की अधूरी समझ ने कि भारत के इंटेलेक्चुअल की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि भारत के इंटेलेक्चुअल का ग्रेविटेशनल सेंटर भारत से बाहर है. तो यूरोसेंट्रिक ग्रेविटेशनल सेंटर होने के कारण सेकुलरिज्म जो वहां था उसको वैसे ही हमने अडॉप्ट कर लिया. वहां रिलीजन के कॉन्फ्लिक्ट में सेकुलरिज्म आया तो रिलीजन के साथ संघर्ष है. इस चक्कर में हमने आजादी के बाद धर्म संस्कृति नैतिकता मॉरल्स सबको सिस्टम से बाहर कर दिया. और इसलिए जब ये संस्कृति का विषय आता है ये सिविलाइजेशंस का है. और सिविलाइजेशंस क्रिएट बाय कल्चर एंड कल्चर क्रिएट बाय फिलॉसफी एंड वर्ल्ड व्यू. तो एक वर्ल्ड व्यू और फिलॉसफी वेस्ट की है और एक वर्ल्ड व्यू और फिलॉसफी भारत की है. उसके आधार पर भारत की संस्कृति बनी उसके आधार पर वेस्ट की संस्कृति बनी. उसी का विश्व को अनुभव आया और इसलिए आप देखेंगे कि वेस्ट की जो और वर्ल्ड व्यू रहा उसका एक जो बेसिक कॉन्सेप्ट रहा जो सेमेटिक मजहबों के अंदर कि कंटिन्यूअस फाइट बिटवीन टू ईश्वर और शैतान कि इसका अल्टरनेट अगर कुछ हो सकता है तो भारत के वर्ल्ड व्यू को समझना पड़ेगा. और भारत के वर्ल्ड व्यू की तीन चार मुख्य जो बातें हैं. पहली चीज हमारे यहाँ पर एक मानी गई कि एक ही तत्व है. एक शब्द बहुत आजकल प्रचलन में चलता है यूनिटी इन डाइवर्सिटी. ये भारत की विशेषता है. मैं समझता हूँ कि ये शब्द प्रयोग ही थोड़ा गड़बड़ है क्योंकि तो जब यूनिटी इन डाइवर्सिटी हम कहते हैं तो डाइवर्सिटी को पहले मान लेते हैं और फिर उसके बीच में यूनिटी खोजने की कोशिश करते हैं कि ये एक है ये एक है. हमारे यहाँ पर ऐसा नहीं कहा है. हमारे यहाँ पर कहा वन मैनिफेस्ट इन डाइवर्सिटी इसलिए यूनिटी है. तो संस्कृत में जो प्रॉब्लम खड़ी होती है डिफरेंट कास्ट के बीच में डिफरेंट रिलीजन्स के बीच में डिफरेंट लैंग्वेजेस ग्रुप्स के बीच में उसका रीजन एक है कि हमारे यहाँ पर कहा गया कि चाहे व्यक्ति हो चाहे भाषा हो चाहे कोई भी आइडेंटिटी हो नंबर वन वो अपना एग्जिस्टेंस चाहता है. सेकंड वो अपनी आइडेंटिटी बचाना चाहता है. हमारे यहाँ पर का इसके लिए संस्कृत में तीन शब्द हैं. एग्जिस्टेंस के लिए अस्तित्व हरेक अपना अस्तित्व चाहता है. दूसरा है अस्मिता हरेक अपनी आइडेंटिटी चाहता है. लेकिन एक तीसरा शब्द है अहंकार ईगो. एग्जिस्टेंस और आइडेंटिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन जब ईगो जुड़ जाता है
तब सुपीरियरिटी और इन्फेरियरिटी आ जाए। मेरी लैंग्वेज सुपर, मेरी कास्ट सुपर, मेरा रिलीजन सुपर, तुम्हारा इन्फीरियर, एंड देन स्ट्रगल स्टार्ट। तो हमारे यहाँ पर कहा गया कि आइडेंटिटी और एग्जिस्टेंस रहे, लेकिन ईगो ना आए, इसके लिए क्या करना? तो एवरी आइडेंटिटी अपने से बड़ी आइडेंटिटी के साथ लगाव करे। इसलिए एक मॉडल खड़ा किया गया कि एक व्यक्ति जो है वो अपनी आइडेंटिटी, अपना एग्जिस्टेंस रखे, लेकिन फैमिली को अपने से सुपर माने। फैमिली अपनी आइडेंटिटी रखे, लेकिन उसका जो कास्ट है उसको सुपर माने। कास्ट अपनी आइडेंटिटी रखे कि अपना विलेज है, अपनी सिटी है, उसको सुपर माने। विलेज सिटी प्रोविंस को माने, प्रोविंस नेशन को माने, नेशन ह्यूमैनिटी को माने। एक मॉडल उन्होंने एक इवॉल्व किया जो हर एक का एग्जिस्टेंस, हर एक की आइडेंटिटी रखते हुए भी एक समाधान का मार्ग खोज सकता है। चाहे रूरल में रहने वाला आदमी हो, चाहे सिटी में रहने वाला आदमी हो, अंडरलाइंग करंट ये एक ही था। मुझे लगता है इस एकत्व को आज समझने की आवश्यकता है, और आज ऐसा समय आ गया है कि जब वेस्ट भी अपने उस पुराने वर्ल्ड व्यू से बाहर आने के लिए कुछ प्रयत्न कर रहा है। क्वांटम और रिलेटिविटी आने के बाद और एक नई चीज जो आई है, इस एक तत्व की बात यह विश्व मानने लगा है। स्वामी विवेकानंद ने 1897 के अंदर कहा था कि वन एटम इन दिस यूनिवर्स कैन नॉट मूव विदाउट ड्रैगिंग द होल वर्ल्ड अलोंग विद इट। एवरी एस्पिरेशन मस्ट गो ऑन इंक्रीजिंग टिल इट हैज इनगल्फ्ड द होल ह्यूमैनिटी, ने द होल ऑफ लाइफ विद इन स्कोप। यह एक दिशा हो सकती है, और मुझे लगता है कि क्वांटम और रिलेटिविटी आने के बाद, और डेविड बोम हो या फ्रीडमैन हो, उन्होंने अनब्रोकन होलनेस ऑफ यूनिवर्स इसकी जो बात कही, और उसमें से फिर जो विषय निकला कि अगर ऐसा है तो ये यूनिवर्स ये इंटरकनेक्टेड है, इंटरडिपेंडेंट है, इनविंसिबल है। और इसलिए आज उसके आधार के ऊपर एक नए वर्ल्ड व्यू, नई कल्चर, नए वैल्यूज, और उसके आधार पर न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की चर्चाएं चलने लगी है। और इसलिए जब 1962 के अंदर अमस कुंदन ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक द स्ट्रक्चर ऑफ साइंटिफिक रिवोल्यूशन लिखी, और उसमें उसने पैराडाइम शिफ्ट की बात कही कि क्लासिकल साइंटिफिक न्यूटोनियन मॉडल और सेमेटिक मजहबी दृष्टि से जब हम शिफ्ट हो रहे हैं एक अलग ही दिशा के अंदर, वह दिशा, और मैं समझता हूँ कि भारत की संस्कृति में हमारे ऋषियों ने जो कहा है, इस वननेस के ऊपर, इस होलनेस के ऊपर आधारित वैल्यू सिस्टम के द्वारा हम अपनी फैमिली, अपनी सोसाइटी, अवर नेशन, अवर होल वर्ल्ड और टोटल और जो बीइंग्स हैं उसके संदर्भ में हम विचार करेंगे, तो उसमें से आने वाले समय के अंदर और एक रास्ता निकलेगा। मैं समझता हूँ कि ये रास्ता भारत दिखा सकता है, और इसलिए एक अंतिम वाक्य कहते हुए मैं अपनी बात पूरी करूंगा। स्विट्जरलैंड का जो इंटरनेशनल मैनेजमेंट है उसके हेड जीन पियर्स लेहमन ने एक बार अरब, चाइना, सोवियत रशिया, यूरोप सभी की सिविलाइजेशन इकोनॉमिक्स का एक एनालिसिस करने के बाद एक फ्यूचर के लिए प्रिडिक्शन उसने भारत से एक अपेक्षा की। उसका अंतिम पैराग्राफ था जिसमें लेहमन कहता है कि द ग्लोबल एनवायरमेंट इज डेस्परेट फॉर आइडियाज, फिलॉसफी एंड religion. India is the most prolific birthplace of all due to his great synergy of democracy and diversity. आगे वो कहता है कि the Indian religious and philosophical traditions can provide, और तीन बातें कहता है, can provide the sense of moral order, spirituality and an ethical compass, what right and what wrong, an ethical compass which the world desperately needs. आगे वो कहता है 21st century better become the century inspired by the Indian polytheism. और अगर हम ये नहीं करेंगे तो क्या होगा, वो आगे कहता, or else we are headed for disaster. मैं समझता हूँ कि न केवल भारत के अस्तित्व के लिए, लेकिन विश्व एक परिवार बने, एक बाजार न बने, एक परिवार कुटुंबगम की जो बात है उसको साकार करने के लिए हम इस भारत के व्यू पॉइंट को, भारत की फिलॉसफी को, भारत की साइकोलॉजी को, भारत के वैल्यू सिस्टम को हमारे जीवन के सभी क्षेत्रों के अंदर अभिव्यक्त करने के माध्यम बने। और मुझे लगता है कि इस हाल में उपस्थित सभी समाज जीवन के श्रेष्ठ चिंतक और सक्रिय लोग हम सबके प्रयास से आने वाले समय में ऐसा भारत महान बनाने की प्रेरणा भगवान हमको दे। वो पूछते हैं, कैन वी आइडेंटिफाई ए फ्यू फीचर्स ऑफ आवर कल्चर which are not related to religion. हमारी यहाँ प्रॉब्लम क्या है कि ये जो आपने कहा कि संस्कृति के कुछ फीचर्स रिलीजन से रिलेटेड, रिलीजन के लिए हमारी यहाँ जो शब्द है वह संप्रदाय है, लेकिन हमने क्या किया कि धर्म को भी उसके बाहर कर दिया। मैं थोड़ा सा उसको क्लियर करता हूँ। फंडामेंटली हमारे यहाँ पर धर्म शब्द
कोई कर्मकांड कोई रिलीज इस अर्थ में नहीं था. उसकी सिंपल डेफिनेशन थी धार्यत इति धर्म, जो सस्टेन करता है, जो एग्जिस्ट रखता है, वो जो सिस्टम है वो धर्म है. इसलिए आप देखेंगे कि हिंदुस्तान के हर संदर्भ के अंदर धर्म शब्द का प्रयोग होता है. लेकिन जब मुझको उसको इंग्लिश में अगर ट्रांसलेट करना है, भारत में तो कोई भी विषय होगा तो धर्म शब्द लगाएंगे, लेकिन मुझे इंग्लिश में कहना है तो एक वर्ड से काम नहीं चलेगा, अलग अलग करना पड़ेंगे. कि धर्म शब्द रिलीजन से अलग है ये अब ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज डिक्शनरी में भी एक्सेप्ट किया गया है. और वहाँ पर जो धर्म की डेफिनेशन डिक्शनरी में दी है ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज में, उन्होंने कहा कॉस्मिक लॉ, यूनिवर्सल लॉ. मुझे लगता है कि इस अर्थ में अगर इसको हम देखेंगे तो कई बार जो इस एक बात के कारण से हमने हमारी पूरी एंशियंट ट्रेडिशन को हमारे थिंकिंग से, हमारे एजुकेशन से, हमारे व्यवहार से निकाल दिया है, उसका भी मार्ग निकलेगा. और उसके आधार पर मुझे लगता है कि हम विचार करेंगे तो किन बातों को छोड़ना है और किन को रखना है, उसकी दिशा हमको स्पष्ट होगी. अ न्यू एनर्जी इन ऑल ऑफ अस टू कॉन्ट्रीब्यूट टूवर्ड्स नेशन बिल्डिंग विथ न्यू एंथुजियाज्म एंड efforts. On behalf of Samskruti Foundation, I would like to extend my thank. I request all of you for singing Rashtragan and formally conclude this program.